ये लावा का A1 मोबाइल है, इसको रिपेयर करना है। ये इसमें कमी ये है कि ये चार्ज नहीं हो रहा, चार्जिंग में दिक्कत है। इसका चार्जिंग जैक चेंज करना है हमको। इस तरीके से चेंज करके इसको पहले यहाँ से नीचे से हीट लगाएंगे, इस डाल के तो आराम से निकलेंगे।